guys, welcome back to the channel Chadhahappyfamily। आज हम गिफ्ट्स लाए हैं झंडावालान मार्केट से, जो हमारी नानी ने हमें गिफ्ट दी है क्योंकि हम न्यू क्लासेस में जा रहे हैं। मवलीन, आप कौन सी क्लास में जा रहे हो? केजी। और मैं गाइस 7th में। रिजल्ट तो आया नहीं है अभी गाइस, रिजल्ट आया नहीं है गाइस, मेरी कोई गलती नहीं है इसमें। बट हमारा बेटा फेल थोड़ी ना हो जाएगा, है ना? पेटीएम हो गई है मवलीन की, 10 छुट्टी है। ओके, तो उसमें आपके स्कूल की सारी प्रिपरेशंस चल रही हैं। वेरी नाइस। चलो दिखाओ क्या क्या लाए हो। अनबॉक्सिंग करते हैं सारे गिफ्ट्स। माय गॉड, इतने सारे गिफ्ट्स लाए हो। सारे फ्रेंड्स की 10 छुट्टी है। वाओ, दैट्स नाइस। दिखाओ क्या लाए हो आप मवलीन। स्कूल बैग से स्टार्ट करते हैं, पहले स्कूल बैग से। ये मेरा स्कूल ओह बैग माय गॉड, यूनिकॉर्न। यूनिकॉर्न का बेबी। माय गॉड, वेरी नाइस, लवली बैग, गुड, नाइस। This bag is for football lovers. हो मेसी, यो मेसी। Guys, मैसी ये देखो, मैसी किचन भी उसका मेसी का है। नाइस यार, वेरी नाइस। की चेन में भी मेसी है भाई ये तो। अब आपको ये दिख रहा होगा इतना बड़ी सी गन। लो, अब ये देखो नर्व की। नमन नर्व की गन भी ले आया। नमन तो लेने गया था अपने फ्रेंड के लिए, लेकिन 1+1 लेके आया है। 2 गन्स आ गई है हमारे हाउस में। बॉटल इसमें गाइस फुटबॉल। बनी हुई है। ये तो इसकी फुटबॉल निकलती भी है। मवलीन रुको 1 मिनट। ये देखो गाइस, ओ माय गॉड, स्कूल ले जाइयो भाई ये तो, है ना? खेलूंगा। बस फिर बॉल जाएगी नीचे और मैम करेगी मम्मा को फोन। गाइस हाँ जी, नेल्स। Nails। मवलीन लव नेल आर्ट। मवलीन लाई है नेल्स। वेरी नाइस मवलीन, वेरी नाइस। मेकअप हाँ, मेकअप बॉक्स। अच्छा, कंटेनर, मिरर भी है इसमें। इसमें। तो आपने बड़ा कुछ डाला हुआ है, दिखाओ जरा क्या क्या है। ओहो वाओ, वेरी नाइस। पेंसिल्स, नेल्स भी हैं। ग्रेट। एज होली आने वाली है, देखो ये तो भाई पता नहीं क्या क्या लाए हैं। माय गॉड, बॉल भी। ओके ओके, और आप कुछ और भी तो लाए हो, और कुछ पढ़ने लिखने के लिए नहीं लाए? बॉटल लिखने के लिए पेंसिल्स। गुड गुड गुड। आइसक्रीम इरेजर ऊपर ओके ओके, अब ये इस इरेजर को खाना नहीं है मवलीन। ओके, देखो Good, good. बॉटल भी है। गाइस नाइस, गुड गुड, वेरी नाइस। इसका मुझे कलर बहुत 2 अच्छा लगा। इरेजर्स भी हैं, मरमेड एंड यूनिकॉर्न। ओके गुड, ग्रेट। शॉर्पनर। ओके, ये देखो, मम्मी का पिचकारी भी। यूनिकॉर्न इरेजर मवलीन वो बैग बड़ा प्रिटी लग रहा है आपका, यूनिकॉर्न वाला पीछे। ओह, ये भी लाई है। ये मम्मी स्विमिंग कॉस्ट्यूम्स डाल सकती है इसमें। हाँ, ये थोड़ा वाटरप्रूफ होगा ना। फाइल। ओके, गाइस देखो ये खुलती कैसे है। ये मुझे बहुत डिफरेंट लगी थी मवलीन। वेरी नाइस, देखो गुड यार, गुड। बुक्स रख सकते हैं। A4 साइज की लॉन्ग लॉन्ग शीट्स आ जाएंगी इसके अंदर। ये प्लेट है, इसमें आप अपने हैंड वेट करके रखोगे तो आपके हैंड दिखाओ। हो जाएंगे। ओह ग्रेट, वेरी नाइस। गाइस ब्लैक बोर्ड ब्लैक बोर्ड, दिस इज Blackboard. मिनी ब्लैक बोर्ड। इसमें देखो गाइस, ये इतने सारे इरेजर्स। हो इरेजर इतने सारे इरेजर क्या करते हैं ये बच्चे। इरेजर ओके ओके, ये हमने देख लिया है। इरेजर पिज्जा, इरेजर, चिकन। ओके, फ्रेंच फ्राइज। ये भी इरेजर ओहो, इरेजर, शार्पनर्स। नाइस नाइस। और ये देखो बॉटल। ओहो, ये डबलिन की बोतल भी लेके आए हैं। ये तो मम्मा ही लाई है, ये तो मेरी बॉटल है छोटी सी, मम्मा को दे देना। नहीं ये तो हाँ, मम्मा की है। कलर वाली ओके ओके, इसमें कलर्स हैं ये, बट पूछ के खोलूंगी। ओके, मम्मा आपको अलाउ कर देगी। इसमें ये क्या है? दिस इज डिफरेंट। ये कलर्स है जो हम फेस में लगा सकते हैं। ओह, फेस कलरिंग, फेस कलरिंग। ओके, यस, ये देखो नाइस। ये मम्मी बोतल के डालोगे, इसको हाँ। प्रेस करके तो उसके अंदर से ऐसे करके पानी आएगा। ओके, ये हम कल प्ले करेंगे, ठीक है? और गाइस ये भी बहुत सैटिस्फाइंग चीज है ट्रेंड में। ओह नाइस, इसको आप पैटर्न्स ये बनते हैं इसमें, small पैटर्न्स। बनते हैं। ओह ना, दैट्स नाइस नमन। और गाइस वो मवलीन का वो बैंगल, बैंगल, वो कितनी ब्यूटीफुल है। माय गॉड, ये पता नहीं क्या क्या ले आए हैं भाई, पूरा झंडे वाला नहीं ले आए हैं। ओहो कंटेनर। नहीं बच्चा, इट इज ऑर्गेनाइजर। यस यस, इसमें मवलीन अपनी नेल पेंट्स या कुछ भी डाल सकती है। मवलीन अपनी बॉटल दिखाओ, बॉटल। बॉटल। ओह, दिस इज मैचिंग विद योर बैग। पर्पल यूब की बॉटल्स हैं, बेस्ट बॉटल्स।
देखो गाइस कलर्स। नाइस। ये यूब की बॉटल्स बहुत अच्छी होती हैं, हॉट वाटर रहता है। मैं बलून्स ले रहा था तो मवलिन रोने लग गई कि मुझे भी चाहिए। ओ एज यूजुअल हमारी तो मवलिन मैंने भी उसको ले दी फिर पचकारी। अरे कहना क्या चाहते हो भाई पचकारी। और ये एग्जाम बोर्ड अब तो वैसे एग्जाम खत्म हो गए पर ठीक है ले लेते हैं ना, ठीक है। ये तो हमने अपनी फ्रेंड के लिए भी लिया है, लेकिन हमने मवलिन के लिए भी ले लिया है। अब हम एक और चीज दिखाते हैं जो मवलिन ने भी नहीं है, मैंने भी लिया है। हाँ आई नो। मेरी वॉच। ये दोनों वॉच लेके आए हैं अपनी रिजल्ट की खुशी में। ये आई हैं दो इनकी वॉचेस। मवलिन की इट्स ओके मवलिन, आई विल फिक्स इट लेटर। मवलिन की ज़ूम की वाओ वेरी वॉच नाइस। है। एल्सा बनी हुई है, एल्सा। दो शी डोंट नो हाउ टू वॉच बट स्टिल। और गाइस Good. कुछ नहीं होता उसको नहीं दिखेगा वॉच पर। Guys. एल्सा दिखेगी ना उसको, शी लाइक्स एल्सा। अब जरा अपनी भी दिखा दे। ओह माय गॉड इट्स वेरी नाइस मवलिन। क्रेजी बॉल Crazy. जो ये बहुत बारी नानी को मार रहे हैं, नानी का नोज ही टुट्टू कर रहे हैं। नाउ डोंट हाइड योर फेस। इरेजर ओह सो मेनी वेरी नाइस नमन। चलो गाइस अब मैं अभी आपको दिखाता हूँ अपनी वॉच। ये देखो। गुड मवलिन, वो आपका एक वेस्ट बैग भी पड़ा वहाँ पे यूनिकॉर्न का। ये देखो। नो नॉट दिस बच्चे, वो बॉटल के पास पड़ा। देखो गाइस ओह वाओ नमन दिस इज सो ये नाइस। देखो guys. ये है जी शॉक की वॉच ली है नमन ने। Nice. वेरी नाइस एडिशन। गुड, कासियो की मुझे तो बहुत अच्छी लगी थी। इसको यहाँ लगाते हैं और हाँ। यहाँ भी लगा सकते हाँ ये हमारी उस्ताद दीदी आई थी ना, तो ये उसी से ही हैं। ऐसे इंस्पायर हाँ ऐसे इन्होंने करके लिया। ये। नमन के पास भी है ये। मेरे पास नाउ मवलिन ऑल्सो हैज। गुड, Yes. चलो बहुत ही बढ़िया हो गया ये चलो तो। गाइस फिर इसी के साथ बाय गाइस। बाय बाय। अब नमन जल्दी बता दो ये कहाँ से लेके आए हो आप इतना गुड थिंग्स। गाइस हमने तो झंडे विलास से ली है। हाँ। वो इसकी फेवरेट आंटी है। वाओ आई नो शी लव्स मवलिन। हमने शॉप नंबर 89 से ली है जिसका नेम है एग्जॉटिक गिफ्ट। ओके तो वहाँ जरूर जाओ और ये सारी चीज़ें वहीं से मिलती हैं। और हम कहीं नहीं जाते हैं, वैसे तो हम जाते हैं लेकिन हम चीज़ें वहीं से लेते हैं। द बेस्ट शॉप इन झंडेवालान मार्केट। यस Mavleen like it na, like that shop? Actually she loves it. Bye bye. बाय गाइस।